यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सभी लोग। वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज की इस वाली वीडियो में हम खेलने जा रहे हैं हॉरर हॉस्पिटल। नाम से पता चलेगा कि कुछ हमें हॉस्पिटल में करना और हॉरर गेम है, और मुझे काफ़ी टाइम पहले पता चला था इस गेम के बारे में। तो आज हम खेलने वाले हैं हॉरर हॉस्पिटल। काफ़ी ज़्यादा मजा आएंगे हॉरर हॉस्पिटल को खेलने में। फर्स्ट सीरीज़ तो नहीं कह सकता मैं इसको, बट हाँ, और मैंने पहले भी डाली है शायद इसकी वीडियो, शायद ये भाई। ओके भाई, ओके, आई वाज ट्रैप्ड इन द हॉस्पिटल एंड एवरीवन। तो भाई मेरे को शायद हॉस्पिटल में जाना था। ओ भाई क्या तेरी क्या भाई हो रहा, क्या तेरे? तो गाइस मुझे शायद इस हॉस्पिटल के अंदर जाना है। और पर उसकी भाई मेरे को डर नहीं लगता इन चीज़ों से, देखो मैं पहले बता रहा हूँ। देयर वर गेट वर लॉक्ड, तो मुझे शायद की ढूंढनी है। और पर इसकी यार, पर मैं ओ भाई ये चाबी, इजी इजी, मतलब भाई खतरनाक सिस्टम है इसका तो भाई। और इतना खतरनाक, मतलब इसकी थी आवाज़। और शायद आपको आवाज़ में प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ना यार, ये ओ भाई अब मैं इसकी कैन आई टेक नाउ यार गाइस, जो काफ़ी अबे भाई एकदम ये नहीं चाहिए भाई, भागो यहाँ से भागो। ओ भाई सभी अपने आप के चल रहे हैं भाई। भैंस की क्या मारी गई? ओ बेटे क्या था ये? कुछ भी बेटा। और भैंस की यार गाइस, मतलब इतना यार ये हॉरर तो है भाई, है। ओ बेटे इजी, तो बेटा मेरे को अंदर भेजा क्या होता जब मेरे को एग्जिट करने वहाँ से। अब मैं वहाँ से एग्जिट कर जाऊँगा, इजी इजी इजी। बट ये जो एकदम से आ रहे हैं ना यार आगे, मतलब भाई मतलब भूत बन जाता है यार घंटे वाला। तो मुझे आउटसाइड, तो मुझे वहाँ पे यार नहीं ना। तो भाई मेरे को छुप छुप के भागो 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 भागो। अबे भाई कहाँ पे, भाई मैं कहाँ पे आ गया? ओ भाई सब कहाँ पे आ गया मैं? मतलब गाइस इसकी स्टोरी तो अलग ही लेवल है भाई। मुझे करना क्या है? अच्छा मैंने इसको हीरो को दबाना है। ओ तो मेरे को हीरा चुराना था या फिर मतलब कुछ इसका है, मतलब ऐसा? ओ भाई साहब ये भाई मैं सोच रहा, ओ यार ये दो आत्मा तो वही है ना, ये दो आत्मा तो वही है ना, किधर गई? तो गाइस मुझे शायद इसको यहाँ पे फिट करना। तो गाइस मेरे को करना क्या है वो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा भाई। क्या हो गया ये? क्या मेरे को क्या करना? ओह इजी गाइस। तो गाइस मैंने यहाँ से, मतलब मैं और ये जो इसकी दोस्त, हम भाग चुके हैं। अभी दोस्त है कि गर्लफ्रेंड है ये तो मेरे को पता नहीं, बट ये यहाँ से भाग चुके हैं। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय। और अगर ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो यार इस वीडियो पे एम करता हूँ मैं 5 लाइक्स के लिए। और अगर इसका सेकंड पार्ट चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, बहुत मजा आएंगे भाई। इसका सेकंड पार्ट नहीं होगा, इसका मतलब हॉरर हॉस्पिटल 2 है, हम उसको नेक्स्ट टाइम खेलेंगे, ठीक है गाइस? तो बाय बाय।